शाम का वक्त था। हल्की हल्की बारिश हो रही थी। सड़क पर पानी की चमकती परछाइयों में शहर की रोशनी झिलमिला रही थी। एक छोटी सी सफेद बिल्ली, जिसका नाम मीशा था, सड़क किनारे अकेली बैठी थी। उसका भीगा हुआ फर ठंड से कांप रहा था और उसकी बड़ी बड़ी आंखों में उदासी साफ दिख रही थी। वो खो गई थी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब कहाँ जाए। तभी वहां एक सुनहरे रंग का छोटा पिल्ला आया, ब्रूनो। वो भी बारिश से भीगा हुआ था, लेकिन उसकी आंखों में डर नहीं, अपनापन था। ब्रूनो धीरे धीरे मीशा के पास आया। पहले उसने दूर से उसे देखा, फिर थोड़ा और करीब आकर चुपचाप उसके पास बैठ गया। मीशा ने डरते डरते उसकी ओर देखा। उसे लगा शायद ये भी उसे भगा देगा, लेकिन ब्रूनो ने कुछ नहीं कहा, बस हल्के से उसके पास सटकर बैठ गया, जैसे कह रहा हो, डरो मत, अब तुम अकेली नहीं हो। बारिश की बूंदें गिरती रहीं, सूरज डूब रहा था और आसमान नारंगी और नीले रंग से भर गया था। उस चमकती सड़क पर दो छोटे से दिलों ने एक नई दोस्ती की शुरुआत की। उस दिन के बाद मीशा और ब्रूनो कभी अलग नहीं हुए, क्योंकि कभी-कभी सबसे खूबसूरत रिश्ते अजनबियों के बीच बारिश की एक शाम में जन्म लेते हैं। रेन शाइनिंग। शाम का वक्त था। हल्की हल्की बारिश हो रही थी। सड़क पर पानी की चमकती परछाइयों में शहर की रोशनी झिलमिला रही थी। एक छोटी सी सफेद बिल्ली, जिसका नाम मीशा था, सड़क किनारे अकेली बैठी थी। उसका भीगा हुआ फर ठंड से कांप रहा था और उसकी बड़ी बड़ी आंखों में उदासी साफ दिख रही थी। वो खो गई थी और उसे समझ नहीं आ रहा था कि अब कहाँ जाए। तभी वहां एक सुनहरे रंग का छोटा पिल्ला आया, ब्रूनो। वो भी बारिश से भीगा हुआ था, लेकिन उसकी आंखों में डर नहीं, अपनापन था। ब्रूनो धीरे धीरे मीशा के पास आया। पहले उसने दूर से उसे देखा, फिर थोड़ा और करीब आकर चुपचाप उसके पास बैठ गया। मीशा ने डरते डरते उसकी ओर देखा। उसे लगा शायद ये भी उसे भगा देगा, लेकिन ब्रूनो ने कुछ नहीं कहा, बस हल्के से उसके पास सटकर बैठ गया, जैसे कह रहा हो, डरो मत, अब तुम अकेली नहीं हो। बारिश की बूंदें गिरती रहीं, सूरज डूब रहा था और आसमान नारंगी और नीले रंग से भर गया था। उस चमकती सड़क पर दो छोटे से दिलों ने एक नई दोस्ती की शुरुआत की। उस दिन के बाद मीशा और ब्रूनो कभी अलग नहीं हुए, क्योंकि कभी-कभी सबसे खूबसूरत रिश्ते अजनबियों के बीच बारिश की एक शाम में जन्म लेते हैं। रेन शाइनिंग।